तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ही होंगे। तो हमारा जो मोटो ब्लॉगिंग का सेटअप था तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या दिक्कत हो रही थी। तो आप लोग देख ही सकते हो कि ये हमारा हेलमेट है और इसमें दिक्कत ये हो रही थी कि जो यहाँ पर हम हेलमेट पहनते हैं ना, तो यहाँ पर ये गैप रह जाता है। तो यहाँ से हवा आती थी तो ऑडियो में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जो मास्क होता है ना, वो 20 रुपये वाला, ऐसा वाला, तो मैं ना यहाँ पर इसको ऐसे करके चिपका दूंगा। तो यहाँ से क्या कि ये पूरा गैप फिल हो जाएगा, तो यहाँ से हवा नहीं आएगी। तो मैं यहाँ पर पहले तो इसको चिपका देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप लोग देख ही सकते हो कि ये हमारा जो गैप था ना, वो पूरा का पूरा हमने ढक दिया है। तो अब क्या होगा कि इसमें हवा अंदर नहीं घुसेगी, तो हमारा ऑडियो में ज़रा भी दिक्कत नहीं होगी। तो आप लोग देख ही सकते हो, अगर आपका भी हेलमेट में हवा घुसते ही है तो ऐसा आप भी कर सकते हो। 20 रुपये का खर्चा आता है, इसमें कुछ ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता। आप कहीं से भी ये वाला मास्क लेकर आओ और ये फेविक्विक की मदद से मैंने यहाँ पर चिपका दिया है। तो आप लोग देख ही सकते हो। और ये हमारा मोटो ब्लॉगिंग सेटअप है और ये हमारा हेलमेट है, देख सकते हो। थोड़ा सा गंदा पड़ा हुआ है क्योंकि मैंने साफ भी नहीं किया। और ये मुझे टोटल ये हेलमेट पड़ा था कुछ 1200 रुपये का, और ये माउंट आया था 200 रुपये का। और ये जो केबल है ना, ये मुझे पड़ी थी 250 रुपये की। और ये तो एयरफोन जो होता है वो तो मेरे घर पर था, तो सैमसंग का है ये। और दूसरे कुछ तो मैंने इसमें खर्च नहीं किया। तो आप लोग देख ही सकते हो कि अब कैसा लग रहा है हमारा हेलमेट। और ये दिक्कत थी तो मैंने ठीक कर दी। अगर आपके भी हेलमेट में ऐसी दिक्कत है तो आप भी ऐसे ही ठीक कर सकते हो। तो बस आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। तो आप अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना मत भूलना। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।